إن الحمد لله والصلاة والسلام على عبد الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العظيم معزز سامعين الكرام اور عزیز ساتھیو اللہ رب العزت کا بے پایا فضل و احسان ہوا کہ مالک دو جہاں نے ہم تمام لوگوں کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا اس پر ہم اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکریہ ادا کریں وہ کم ہے۔ عزیز دوستو آج میں آپ کے سامنے ایسے حساس عنوان پر لبکشائی کر رہا ہوں جو محتاج تعارف نہیں، دنیا کا کوئی خطہ، زندگی کا کوئی گوشہ اس سے خالی نہیں، جو ہر کس و ناکس کے مابین مشہور و معروف ہے، جسے دنیا انٹرنیٹ کا نام دیتی ہے۔ انٹرنیٹ کیا ہے؟ اس کا موجود کون ہے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ تو سنو دوستو، آج سے کچھ عرصہ پہلے امریکہ میں ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ دنیا کے ہر گھر میں کمپیوٹر ہو۔ اس نے اپنے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائی۔ وقت کے رفتار کے ساتھ ساتھ کمپنیوں کی تعداد بڑھتی گئی اور کمپیوٹر ٹیکنالوجی میں ترقی ہوتی گئی۔ اسی ترقی کی بدولت انٹرنیٹ کی ٹیکنالوجی متعارف۔ سب سے پہلے امریکہ کے سائنس دانوں نے 1940 میں نیٹورکنگ کا جال بچھایا، جس کا مقصد یہ تھا کہ فوجیوں کو ضروری ہدایت اور معلومات بسرعت پہنچائی جائے۔ 1982 میں انٹرنیٹ عالمی سطح پر کارگر ہوا۔ پھر 1991 میں ایک ایسے سافٹ ویئر کو فروغ دیا گیا جس کی مدد سے کسی بھی طرح کی معلومات کو انٹرنیٹ پر تلاش کیا جا سکتا۔ اس نے اس کا نام ورلڈ وائڈ ویب رکھا اور اس نے رفتہ رفتہ پوری دنیا کو اپنے دائرے میں لے لیا۔ آج کی ترقی یافتہ دنیا میں انٹرنیٹ نے ایک خاصی مقبولیت حاصل کر لی۔ آج انسان نے انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا کو اپنی مٹھی میں لے لیا۔ انٹرنیٹ کی رفتار بجلی سے زیادہ سریع سیر ہے۔ منٹوں سیکنڈوں میں پوری دنیا کو احوال دکھایا جا سکتا ہے۔ صرف ایک کلک کے ذریعے اپنی بات پوری دنیا تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ گویا انٹرنیٹ عالمی سطح پر پھیلایا ہوا ایک جال ہے جو انسانی زندگی کا ایک حصہ بنتا جا رہا ہے۔ عزیز ساتھیو، دنیا کے اندر جتنی بھی نشہ کی چیزیں ہیں، آج اگر کوئی کہے کہ میں شراب نہیں پیتا، بہت اچھی بات، جتنی بھی نشہ کی چیزیں ہیں استعمال نہیں کرتا، بہت اچھی بات، لیکن میں کہتا ہوں کہ اس ترقی یافتہ دور میں اب یہ ساری چیزیں نشہ آور نہیں رہ گئی، بلکہ ایک نیا نشہ وجود میں آ چکا ہے اور وہ 3G 4G اور 5G کا نشہ۔ آج میری قوم کا نوجوان اس نشے میں کثرت سے مبتلا دکھائی دیتا ہے۔ کبھی ان نوجوانوں نے غور کیا کہ اس مہنگائی کے زمانے میں مہنگائی کے حساب سے اتنا سستا ڈاٹا کیوں دیا جا رہا ہے؟ کیا یہ تیرے خیر خواہ ہے؟ نہیں دوستو، بلکہ اس کے پیچھے خطرناک راز ہے۔ یہ زہر فروش طبقہ ایک مرتبہ تمہیں ڈس کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مدہوش کر دینا چاہتا ہے۔
इसलिए इसके मुफ्तजाल में फंसने की कोशिश न करना। अगर इंटरनेट के इस्तेमाल की जरूरत पड़ जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सामने रखना। जब भी कोई ऐसे मनाज़िर सामने आ जाए जो अल्लाह और रसूल को नापसंद हो तो निगाह फौरन फेर दो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वईद से बच जाओ कि आप अलैहि सलाम ने फरमाया, मन نظر الى محاسن امراه اجنبيه بشهوه صب في عينيه ان يوم القيامه। कि जो शख्स किसी अजनबी औरत के हुस्न के मकामात को तकता है तो रोज़े महशर उसके आंखों में शीशा पिघला कर डाला जाए। अरे अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर शराब के बारे में फरमाया, शराब मत पियो। चोरी के ताल्लुक से फरमाया, चोरी मत करो। लेकिन जिना के बारे में ये नहीं कहा कि जिना मत करो। फरमाया, ला तक़रबुस ज़िना, जिना के करीब भी मत जाओ। उसके सारे चोर दरवाजे बंद करो, उसके असबाब को इख्तियार मत करो। और इंटरनेट जिना के असबाब में से। मेरे दोस्तों, बहुत सारे मुसलमान इंटरनेट के जादू का शिकार होकर बेअमल ही नहीं बल्कि बदअमल बन चुके हैं। इब्तिदा में दीनी खिदमत के जज्बे से इस्तेमाल करते हैं मगर रफ्ता रफ्ता उसके अंदर इंटरनेट का जहर सरायत कर जाता है और ऐसा नशा सवार हो जाता है कि सारी ताकत सारी कीमती औकात बर्बाद कर देते हैं और अपनी कीमती रातों का खून करके रहते हैं। मेरे दोस्तों, इस इंटरनेट के कुछ फायदे। रब्बे करीम ने इंसानी तखलीक के बारे में जो कहा है, वनफ्सिन वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, के नफ्स इंसानी में फुजूर और तक्वा दोनों तरह के मादे रखे गए हैं। यही बात इंटरनेट के बारे में कही जा सकती है कि इंटरनेट बुराइयों और खूबियों का संगम। इंटरनेट की अहमियत और अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता। हम इंटरनेट के जरिए ईमेल, ई कॉमर्स, ई बिजनेस, ऑनलाइन तालीम, यूनिवर्सिटी कंपनियों की मालूमात, अखबार और रसाइल, फलाही व ज़रई तंजीमों की जानकारी, बैंकिंग और तमाम तरह के बिलों की अदायगी, तिब्बी सियासी मालूमात, शरियत के बेशतर मसाइल इंटरनेट से हासिल कर सकते हैं। और अहले इल्म के लिए इंटरनेट ने बड़ी सहूलतें मुहैया कर दी हैं। बहुत सी वो नायाब किताबें जिनका हुसूल दुश्वार था, इंटरनेट ने बसहूलत हमें मुहैया कर दी है। दारुल मुअल्लिफीन, दारुल मुसन्निफीन, मक्तबा जिब्रील, मक्तबा शामिला वगैरह ने मुहक्किकीन के कामों को आसान कर दिया है। सिर्फ एक क्लिक के जरिए अपनी बात पूरी दुनिया तक पहुंचाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, इसके नुकसान बहुत ज्यादा हैं, जिनका इहाता करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन। आज माशरे के अंदर फहाशी और बेहयाई को आम करने में इंटरनेट कलीदी किरदार अदा कर रहा है। फहाशी और उरियानियत से लबरेज हजारों वेबसाइटें इंटरनेट पर मौजूद हैं और इंटरनेट के कायल जहर फरोश तबका आए दिन इंटरनेट पर लाखों किस्म के कबीह मनाजिर पेश करते हैं, जिसे देखकर शैतान भी शर्माता है और इंसान उसे देखकर चंद मिनट की लज्जत की खातिर बेहयाई का काम अंजाम दे देता है और जिंदगी भर खून के आंसू। दोस्तों, तारीख रकम तराज है कि कितने नौजवान इस इंटरनेट की वजह से न दीन के रहे न दुनिया के। इस इंटरनेट ने कितने नौजवानों की दीनी सलाहियतों को मफकूद कर दिया। कितने नौजवानों ने अपनी माँ बहनों के साथ मुंह काला करके शरीयत का पर्दा चाक किया। कितने बाप ने अपनी बेटियों के साथ मुंह काला करके इंसानियत की बदतरीन मिसाल पेश की। जी हाँ, यही वह इंटरनेट है जिसने मर्द और जन सबको यकसा नंगा कर दिया।
जिसने बच्चों को जानी और बूढ़ों को बदकार बना दिया। मैं कहां तक शुमार करा रहा, जाओ अमेरिका के बड़े बड़े साइंसदानों से पूछो, जो बिगड़ते और जुंबी को देखकर ये सोचने पर मजबूर है। उन माँ बाप से पूछो जिनके अरमान खाक में मिल चुके हैं। हकीकत यह है कि इंटरनेट का जहर एक ऐसा जहर है जिसका दुनिया में कोई इलाज नहीं, और सबसे बढ़कर अखलाकी नुकसान है। और इसमें कोई शक नहीं कि अखलाक हर कौम का कीमती सरमाया हुआ करता है। और आज का नौजवान जिसे माशरे का एक दस्तूर होना चाहिए था, जिसे मुसलमानों का एक कायद होना चाहिए था, जिसे मुस्तकबिल का मोहम्मद बिन कासिम और सलाहुद्दीन अय्यूबी होना चाहिए था, जिसे खुनरेज हालात का मुकाबला करने के लिए मूसा बिन नज़ीर, तारिक बिन ज़ियाद, महमूद गज़नवी जैसे इंसान होना चाहिए था। लेकिन इस इंटरनेट के जहर में, इस इंटरनेट के नशा में इतना गर्क हुआ तब उसे छोड़ने के लिए तैयार। याद रखिए, इंटरनेट का नशा एक खतरनाक नशा है। इस नशे की लत जिसे लग जाती है वो अखलाकी, सामाजिक और तहजीबी एतबार से बिल्कुल खोखला हो जाता है। बंदा इंटरनेट का इस्तेमाल बंद कमरा और तन्हाई में करता है, और वो ये सोचता है कि उसे कोई नहीं देखेगा। हालांकि अल्लाह ताला का फरमान है, अलम यअलम बिअन्नल्लाह यरा, कि बंदा नहीं जानता कि उसका रब उसे देख रहा है। आज इंसान ये भूल गया कि उसे कयामत के दिन जवाबदेही होना है। उससे एक एक सांस के बारे में पूछा जाएगा। जिस मकाम पर छुपकर गुनाह किया गया वो हिस्से अर्ज भी गवाही देगी। ये जमीन हमारी तमाम हरकतों को टेप रिकॉर्ड कर रही है। कल कयामत के दिन इस टेप रिकॉर्ड को चालू कर दिया जाएगा। यौम इदिन तुहद्दिसु अखबारहा, ये जमीन अपनी पुश्त पर की गई तमाम खबरों को बयान कर देगी। इसलिए इंटरनेट का इस्तेमाल जरा सोच समझ कर कर। अजीज साथियों, इस तबाही से बचने का वाहिद रास्ता यह है कि हम अपने आप को कुरान और सुन्नत से वाबस्ता करें और शरीयत की हुदूद में रहकर अल्लाह ताला की तमाम नियमतों से फायदा उठाएं।